विंटर्स में हेड वॉश करने के बाद हेयर ड्रायर कॉम्ब लेके हेयर ड्राई करना, स्टाइल करना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो आई गॉट दिस अगारो हेयर ड्रायर एंड ब्रशर, जिसके ब्रश के अंदर ही हेयर ड्रायर भी है। इट प्रोवाइड्स वॉल्यूम, शाइन आपके बालों को जस्ट लाइक सैलॉन। इससे अपने बालों को स्टाइल करना काफ़ी ईजी हो जाता है क्योंकि इसके नायलॉन ब्रिसल्स है, 3 हीट सेटिंग्स है, 2 स्पीड सेटिंग्स है और ये आपके बालों के हर एरिया में बहुत आसानी से पहुंच जाता है क्योंकि ये ब्रश की तरह ही है। तो इससे बालों को स्टाइल करना काफ़ी ईजी हो जाता है। काफ़ी अफोर्डेबल रेट पे ये आपके बालों को वॉल्यूम और शाइन प्रोवाइड करता है।